मुझे झूठ मत बोलो, सब सच बताओ। तुमने एग्जाम में चीटिंग की? नहीं तो। तुमको 0 मिला है ना, और तुमने उसे अपने हाथ से 100 बना दिया। हाँ। स्कूल भेजने के लिए कितनी मेहनत करता हूँ मैं। आप बहुत गंदे हैं, बहुत बुरे डैड हैं आप। तो तुम कौन से अच्छे बेटे हो, मुझसे धोखेबाजी करते हो? मुझे अकेला छोड़ दीजिए डैड। क्या कहा तुमने? मुझे हमेशा के लिए अकेला छोड़ दीजिए। ठीक है, अगर बिना चीटिंग किए मेहनत से 60 मार्क्स ले आए ना, तो मैं कभी तुम्हारे पीछे नहीं पड़ूंगा। वादा कीजिए। हाँ, वादा।